Hello students, welcome to another part, that is the second part of third chapter of environmental studies. And today in this chapter we are going to focus on food chain relationship. In this chapter we will deal with the definition of food chain, then we will learn different types of food chain, and finally the significance of food chain. What are the various significance of food chain we'll learn in this particular video lecture. So let's start with what is food chain. The transfer of food energy from plant sources through a series of organisms in an ecosystem is known as food chain. Or in simple terms we can say it is a linear sequence of event in which one organism eats another. मतलब it is a linear sequence, एक linear sequence है, sequence of events, कौन किसको खाता है, ये जो series of events है इसको कहते हैं food chain. So food energy is a transfer from one organism to another organism and it starts from the producer, that is green plants. So you can see here producers, then consumer and then decomposer. मतलब producer को consumer खा जाते हैं और consumers को decomposer decompose करते हैं. ये जो series है, ये जो linear series sequence है, linear sequence of events in which one organism is eaten away by another organism. This chain is called food chain. Now consider this one. An example of forest food chain. जैसे कि मैंने बताया था कि ये कहाँ से शुरू होता है, प्रोड्यूसर से शुरू होता है. सो ये हो गया प्रोड्यूसर, इसको प्राइमरी कंज्यूमर ने खाया है, हर्बीवोर जिसको कहते हैं, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर हर्बीवोर को खा देता है, ओमनीवोर, ओमनीवोर मतलब जो कि विच डिपेंड ऑन बोथ प्लांट एज वेल एज ऑन मीट. सो प्लांट भी खाता है, मीट भी खाता है. अब ये जो सेकेंडरी कंज्यूमर को टर्शरी कंज्यूमर खाता है, इसको कार्निवर ऑर्डर वन भी कहते हैं, सी वन कहते हैं, और ये कार्निवर ऑर्डर टू, सी टू. और फाइनली डिकम्पोजर जो है ये सारे को डिकम्पोज करके फिर से प्रोड्यूसर के पास भेज देता है. सो ये जो लीनियर सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स है, फूड चेन है, इसको कहते हैं फूड चेन, लीनियर सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स विच स्टार्ट्स फ्रॉम प्रोड्यूसर and goes to the other higher order organisms. Now, ये food chain aquatic food chain हो सकता है, जैसे कि यहाँ aquatic पानी के अंदर जो भी है उसको खा जाते हैं primary consumer, छोटा मछलियाँ, फिर उसको बड़ा मछलियाँ खाते हैं, फिर इसको tertiary consumer birds खाते हैं. तो ये aquatic हो सकता है या फिर terrestrial हो सकता है, जैसे कि ट्रीज को डियर खा गया, डियर को फिर लायन. सो ये एक चेन, फूड चेन है जो कि टेरिस्टोरियल रीजन या फिर फॉरेस्ट में पाया जाता है. और ये जो फूड चेन है ये एक्वाटिक, जैसे कि पॉन्ड हो गया, ओशियन हो गया, वहाँ ये सब हम लोग देखने को मिलता है. और फाइनली डिकम्पोजर जो है इस सारे को डिकम्पोज करके फिर से भेज देता है प्राइम, फिर से इसको भेज देता है प्रोड्यूसर के पास. Now, what are the different types of food chain? Food chain ज्यादातर तीन तरह का होता है. First one is grazing food chain, second one is detritus or decomposer food chain, and third one is parasitic food chain. So, now let us discuss about the grazing food chain. So far as the definition is concerned, in an ecosystem, grazing food chain starts from plants, that is producers, and goes to smaller organisms to larger organisms. In grazing food chain, the primary consumers are herbivore. It may be aquatic or terrestrial. जैसे कि previous slide में मैंने बताया था, producer से शुरू होके बाकी जो organism smaller to larger organisms के पास जाता है, वो food chain को कहते हैं grazing food chain. और ये एक्वाटिक हो सकता है या फिर टेरिस्टेरियल हो सकता है, जैसे कि ये वाला एक्वाटिक का फूड चेन है और ये टेरिस्टेरियल फूड चेन है. सेकेंड वन इज डेट्रिटस फूड चेन और डिकम्पोजर फूड चेन.
ये जो फूड चेन है ये डेडबॉडी से शुरू होता है. सो दिस फूड चेन ऑफ एन इकोसिस्टम स्टार्ट्स फ्रॉम डेड बॉडी और डेड ऑर्गेनिक मैटर्स डिकम्पोजर्स एंड गोज टू माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंड देन टू प्रोड्यूसर्स. सो जैसे कि ये डेड बॉडी है, डिकम्पोजर क्या करता है, इसको डिकम्पोज कर देता है, जैसे कि बैक्टीरिया, फंगस एक्सेट्रा, और फिर से यहाँ यहीं से जो न्यूट्रिएंट्स निकल के आता है उसको भेज देता है प्रोड्यूसर के पास. तो ज़्यादातर डेट्रियस फूड चेन जो है, डिकम्पोजर फूड चेन जो है, इसको डिकम्पोजर फूड चेन भी कहते हैं, ये शुरू होता है डेड बॉडीज से और डेड ऑर्गेनिक मैटर से शुरू होता है, जैसे कि पेड़ पौधे डिकम्पोज हो गया, बैक्टीरिया उसको डिकम्पोज कर देता है, फिर उसको न्यूट्रिएंट के हिसाब से वो प्रोड्यूसर को भेज देता है. थर्ड टाइप जो होता है वो पैरासाइटिक फूड चेन. पैरासाइटिक फूड चेन इज ए टाइप ऑफ फूड चेन दैट स्टार्ट्स फ्रॉम हर्बीवोर बट द फूड एनर्जी ट्रांसफर्स फ्रॉम लार्जर ऑर्गेनिजम्स टू स्मॉलर ऑर्गेनिजम्स विदाउट किलिंग इन केस ऑफ ए प्रीडेटर. सो देखो जैसे कि सर में जो जुए आ जाना, तो ये लार्जर ऑर्गेनिज्म है, ये लेडी हम लोग कह सकते ह्यूमन बीइंग, लार्जर ऑर्गेनिज्म, इसके ऊपर डिपेंड करता है ये जो स्मॉलर ऑर्गेनिज्म जो लाइस है. तो ये पैरासाइटिक पैरासाइट्स जो कि दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए. सो ये वाला एग्जांपल, देयर इज अ काउ और बफालो, माइट्स टेक्स लाइस एंड बफालो फ्लाइज, ऑल दीज आर पैरासाइट्स which depend upon this larger organism without killing it. A parasite is an organism that lives inside or on another living organism in order to survive. A parasite in a food chain is capable of changing the flow of energy in the food chain. All parasites are considered to be consumers. So finally, coming over to the last part of this chapter, that is significance of food chain. So food chain, अगर हमें पता है food chain, तो इससे हमें क्या मदद मिलता है? The knowledge of food chain helps in understanding the feeding relationship as well as the interaction between organisms and ecosystems. So अगर हमें food chain के बारे में पता है, तो ये हमें help करता है फीडिंग रिलेशनशिप के बारे में, कौन किसको फीड करता है, कौन किसके ऊपर डिपेंड करता है अपने फूड के लिए, एंड द इंटरेक्शन बिटवीन ऑर्गेनिजम्स एंड इकोसिस्टम्स, इकोसिस्टम के साथ ऑर्गेनिज्म का क्या इंटरेक्शन है उसको भी हम लोग पता कर सकते हैं. सेकेंडली, इट ऑल्सो हेल्प्स इन अंडरस्टैंडिंग द मैकेनिज्म ऑफ एनर्जी फ्लो एंड सर्कुलेशन ऑफ मैटर इन इकोसिस्टम. So mechanism, the path followed by something, it is called mechanism. Energy flow का जो mechanism है, कहाँ से कहाँ तक जाता है, किस रूट से जाता है, वो सब हमें पता चल सकता है अगर हमें food chain के बारे में पता है. Thirdly, it also helps to understand the movement of toxic substance and the problems associated with biological magnification in the ecosystem. So मूवमेंट ऑफ टॉक्सिक सब्सटेंसेस, जो हार्मफुल मटेरियल्स है, हार्मफुल केमिकल्स है, वो उसका मैकेनिज्म क्या है, किस बॉडी से किस बॉडी तक आया है, कहाँ से उसका शुरुआत हुआ है, तो ये सब हमें भी पता चल सकता है. थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो लेक्चर. थैंक यू.